Hello everyone, I hope you are doing well. So today we are going to learn animals name in Urdu and English. ये स्पेशली हम बच्चों को सिखाने के लिए बताते हैं। तो इसके लिए जो पेरेंट्स इतना पढ़े लिखे नहीं हैं और जो नाम नहीं जानते, ये उनके लिए और बच्चों के लिए भी है जो बच्चे नाम सीखना चाहते हैं। ठीक है, सो यू कैन रिपीट दीज नेम्स आफ्टर मी। कैमल, ऊंट। ही गोट, बकरा। शी गोट, बकरी। कैफ, बछड़ा। शी कैफ, बछिया। मंकी, बंदर। कैफ, बछड़ा। शी कैफ एंड मंकी। मोंकी नहीं होता, मंकी होता है। ठीक है, सो करेक्ट प्रोनाउंसिएशन इज मंकी। कैट, बिल्ली। किटन, बिल्ली का बच्चा। चिंपैंजी, बनमानस, बनमानस को कहते हैं। ठीक है, कैट, किटन एंड चिंपैंजी। स्टैग, बारहसिंगा। ओक्स, बैल। बियर, भालू। स्टैग, ओक्स, बियर। वुल्फ, शीप, भेड़िया और भेड़। ईव, भेड़, मादा, मादा जो होते हैं। लैम, भेड़ का बच्चा। सो वुल्फ, शीप, ईव एंड लैम। बीस्ट, म्यूल, खच्चर। रैबिट, खरगोश। जिराफ, जिराफे को कहते हैं, जिराफे को। बीस्ट, हैवान। म्यूल, खच्चर। रैबिट, खरगोश एंड जिराफ, जिराफे को कहते हैं। क्लो, पंजा। बफलो, भैंस। बोर, जंगली सूअर। मोल, छछूंदर। बुल, सांड। जैकल, गीदड़। डियर, हिरन। फॉन, हिरन का बच्चा। So thank you so much for watching my video. If you want to learn more vocabulary words and then if you want to learn more English sentences, so please subscribe, like and comment. So thank you so much. Thank you.